आप कुछ काम कर रहे हैं तो यहाँ ऐसे करते हैं तो लगता है ना यहाँ पर जैसे कि कुछ फंस रहा है। अच्छा, ऐसे करते हैं उसका कट कट होता है, आवाज़ होता है। दिन सुबह सो के उठे तो काफ़ी चक्कर आने लगा। चक्कर आपको बेड से उठते वक्त आ रहा था या उस फिर दिन करवट? उस दिन आ रहा था। अच्छा। लेफ्ट साइड में जैसे ही सो रहे थे ना बस हमको आने लगा। ये जो प्रॉब्लम है इसको हम लोग BPPV कहते हैं, बेनाइन पैरोक्सिस्मल पोजिशनल वर्टाइगो। ये देखिए, पहला जो टर्म है बेनाइन, मतलब इससे कोई डरने वाली बात नहीं है, ठीक है। पोजिशनल, आपको किसी पोजीशन, एक खास पोजीशन में आपको चक्कर आएगा, ठीक है। पैरोक्सिस्मल का मतलब होता है कि ये कभी भी चक्कर आ सकते हैं लेकिन और कभी बिल्कुल ठीक रह सकते हैं, ठीक है। और ऐसा नहीं है कि एक बार आया तो शायद दोबारा ना आए, कभी आ जाएगा, लेकिन इससे डरने वाला कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। ये इसमें क्या होता है कि हमारे जो कान है उसका 3 पार्ट होता है, एक तो आउटर होता है, एक मिडिल होता है, एक इनर ईयर होता है। इनर ईयर में हमारे 3 सेमी सर्कुलर कैनाल होते हैं, मतलब ऐसे गोल गोल से 3 परपेंडिकुलर कैनाल्स होते हैं। उसके अंदर फ्लूइड होता है और उसमें एक सेल होता है, मतलब रेसानुमा, जैसे आपके बाल की तरह हल्के हल्के प्रोजेक्शंस होते हैं। वो क्या होता है, जो साउंड हम आता है तो वो फ्लूइड हिलता है और फ्लूइड के कंपन से हमें वो सिग्नल की क्या आवाज़ है वो हमारा ब्रेन परसीव करता है। होता क्या है कि ये कैनाल के साइड में एक छोटा सा बॉक्स जैसा एक चीज़ होता है, मतलब एक ऑर्गन है जो धीरे धीरे डीजनरेट कर जाता है, मतलब उसका शरीर में कोई खास काम है नहीं तो डीजनरेट कर गया, तो उसमें से थोड़ा थोड़ा जैसे कोई चीज़ सूख जाती है तो उससे झड़ता है, तो वैसे ही वो झड़ के आपके कान के उस फ्लूइड में आ जाता है, और जब वो उस रेसेनुमा पे थोड़ा सा भी टच करता है तो चक्कर आता है। तो यही प्रॉब्लम है आपको, ठीक है। तो इसके लिए हमारा क्या होता है फिजियोथेरेपी में, हम आपको डिफरेंट पोजीशन, अब क्या हुआ कि इस कैनाल में वो घुस गया लेकिन अब ये निकल नहीं पा रहा है, तो हम क्या करते हैं, आपकी गर्दन को गलत अलग अलग पोजीशन में डालते हैं जिससे कि ये निकल जाए वापस बाहर, ठीक है। तो ये बाहर निकल जाता है तो ठीक हो जाता है। लेकिन कई बार क्या होता है कि अगर जब हम ये प्रोसेस करते हैं तो वो झड़ तो रहा ही है, तो हो सकता है 2-4 पार्टिकल और आ जाए, तो हो सकता है कि 1-2 दिन आपका चक्कर थोड़ा बढ़ सकता है, लेकिन उससे घबराने वाली बात नहीं है। हम इसको 2-3 सेशन या 5 सेशन तक करते हैं और चीज़ें ठीक हो जाती हैं। हमें मेन काम है कि वो जो अंदर आ गया उसको बाहर निकालना है, तो वो कान से तो बाहर नहीं आता बट लेकिन उस कैनाल से बाहर आ जाता है। थोड़ा और ऊपर आ जाइए, हमें आपका गर्दन को देखिए, हमें क्या करना है, हाँ बस बहुत ऊपर हो गया, थोड़ा नीचे हो जाएगा, ठीक है। हम क्या करेंगे, आपके सर को जिस तरफ आपको चक्कर आता है, लेफ्ट तरफ सोने में दिक्कत हुई थी ना आपको? हाँ, लेफ्ट साइड में आया था। चलिए, अब मैं जो कहूँगा फटाफट, चलिए लेटिए, फटाफट लेटिए। हाँ आप छोड़िए, लेटिए, डरिए मत, छोड़िए। कोई चक्कर नहीं, अभी तो नहीं आया, बिल्कुल नहीं आया, ठीक। उठ के बैठ जाइए, बहुत अच्छी बात है, ठीक है। होता है कई बार कि खुद से भी ड्रेन हो जाता है, ठीक है। जब हम रात में सोते हैं, इधर उधर करवट लेते हैं तब अपने आप भी ड्रेन हो जाता है। फिर आप दूसरी तरफ के लिए देखते हैं। चलिए लेटिए, अब फटाफट लेटिए। ये लेफ्ट ईयर के लिए था, वो पहला वाला राइट ईयर के लिए था। जो कान ऊपर रहता है उसका टेस्टिंग होता है। इसको नहीं, ठीक है, कोई चक्कर नहीं है ना, उठ के बैठ जाइए बस। यानी आपका वो गर्दन वाला प्रॉब्लम ठीक है, मतलब गर्दन नहीं, कान वाली जो तकलीफ है वो नहीं हो रहा है। अब चलिए हम देखते हैं दूसरा, सीधा फिर से लेटिए। हाँ वैसे ही पीछे पूरा सीधा लेटेंगे आप, और गर्दन पूरा पीछे करेंगे, ठीक है। अब छोड़िए, आँख खोल के रखिए। कोई चक्कर? ठीक है, चक्कर आना होता है तो इंस्टेंट आता है। चलिए अब हम फिर से अब आपकी गर्दन की वो देख लेते हैं। लेट जाइए, आराम से। अब गर्दन का मूवमेंट सब देख लेते हैं। इधर छोड़िए, ठीक है। थोड़ा रेस्ट्रिक्टेड लग रहा है, गर्दन तो बहुत अकड़ी हुई है। साइड बाई साइड मूवमेंट दोनों तरफ खत्म। अभी कट आवाज हुआ ना आप? चलिए रिलैक्स, छोड़िए, ठीक है, रिलैक्स।
ठीक, ओके, छोड़ दीजिए। ठीक, थोड़ा उठ के बैठिए तो ज़रा, बस बस, हाथ दोनों सर के पीछे रखिए, ढीला छोड़िए, बस, ठीक, रिलैक्स, ठीक है, थोड़ा सा रिलैक्स छोड़िए, ठीक है, रिलैक्स करते हैं, इधर छोड़िए, ये तो ठीक है, ठीक, अब ऐसे सीधा रखिएगा गर्दन, ठीक है, इधर छोड़िए, आराम से रहिए, रिलैक्स, ढीला छोड़ दीजिए, ढीला छोड़िए, डरिए मत, ठीक, गुड। राइट साइड में उनको भूत पेन रहता है, यहाँ पे, यहाँ ये से काम यहाँ। करेंगे आप उल्टा, उस तरफ एक बार इस तरफ हो जाए, आराम से देखो रहिए, ठीक है, थोड़ा और नीचे होंगे, थोड़ा और नीचे होना, हाँ अब देखो, ठीक है, डिफरेंस है ना, difference है ना? ठीक है, थोड़ा डिफरेंस है, तो इसको अलाइन करेंगे सर अभी। तो छोड़ दीजिए शरीर को ढीला ढीला, ठीक है, पैर को थोड़ा और नीचे गिरा दीजिए, बस, ठीक है, रिलैक्स छोड़िए बॉडी को, 1 2, ठीक, चलिए, आवाज़ तो नहीं आया कोई बात नहीं, इधर हो जाते हैं, ठीक है, that's it। ठीक, चलिए, अब फिर से हम चेक कर लेते हैं एक बार कि पैर सीधे हुए कि नहीं, हाथ नीचे कीजिए, बराबर कीजिए, ये देखो अभी सर ने किया, पैर इक्वल हो गया, अलाइनमेंट सही हो गया। ये जो पोर्शन है ना, इतना दूर, इसमें पेन हमको बहुत अभी वो रहता है। अभी मैंने बैलेंस किया है, होना चाहिए, उससे भी ठीक हो जाना चाहिए, हाँ, ठीक है, हाँ। अभी तो वही हो रहा है। अभी नहीं हो रहा ना, देखिए अब घूम भी रहा है अच्छे से, अटकी हुई है, थोड़ी दिन मैं आपको सेल्फ स्ट्रेचिंग सिखा देता हूँ, जिससे कि आप खुद से स्ट्रेच करके वो और लूज हो जाएगा गर्दन, ठीक है, तो थोड़ा इजीली होगा। 3-4 डायरेक्शन में हमें स्ट्रेचिंग करनी होती है। सबसे जो इम्पोर्टेंट है वो है कि हम सबसे पहले कि दूसरे आर्मपिट है, ये इस तरफ देखना है और एक हाथ से चेयर के नीचे हाथ से पकड़ना है और इस तरह से खींचना है, ठीक है। इससे यहाँ की पीछे की 2 इम्पॉर्टेंट मसल्स में एक मसल खींचती है। दूसरा है कि जब एक बार इधर एक बार दूसरी तरफ देखना है और फिर हाथ यहीं रहेगा और ये दूसरा मसल स्ट्रेच हो गया, ठीक है। स्ट्रेचिंग में क्या है कि हमेशा 10-15 सेकंड रुकना चाहिए, तभी वो खींच के रिलैक्स और रिलीज होगी, ठीक है। इसके अलावा इससे ज़्यादा भी करनी पड़ सकती है, जैसे कि कुछ लोग की गर्दन थोड़ा आगे रहते हैं, ठीक है, उनको चिन टक एक्सरसाइज करने की ज़रूरत है। ऐसे ठुड्डी को बार बार अंदर करना और एक दिन भर में बार बार बहुत बार करें तो उतना अच्छा है। लैपटॉप वगैरह पे काम लैपटॉप करने पे वर्कर्स हैं या डेस्कटॉप वर्क हैं जिनका वो ऐसे सस्टेन वर्क करते हैं, तो उनके लिए तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है स्ट्रेचिंग। इसके बाद आता है 2 और इम्पॉर्टेंट मसल्स है जो आगे की मसल्स है, जनरली आगे हो रहा है तो एक तो ये वीक हो जाता है और ये दोनों टाइट हो जाते हैं, तो इनको स्ट्रेच करने के लिए इस तरफ देख के पीछे की तरफ ले जाना होता है और ऐसे ही इस तरफ देख के फिर पीछे की तरफ ले जाना होता है, तो इससे आगे की 2 मसल्स और पीछे की 2 मसल्स स्ट्रेच हो जाती हैं। ऐसे दूसरी साइड भी करना है हमें, एक हाथ से नीचे पकड़ना है क्योंकि नहीं तो शोल्डर उठ जाएगा तो स्ट्रेच आएगा नहीं, ठीक है। और एक चिन टक बहुत इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है जिससे कि गर्दन अपने अच्छे से स्टेबल। दूसरी चीज़ है कि ये जो शोल्डर है वो भी थोड़ा आगे हो जाता है, जैसे आप अपना देखो तो थोड़ा आगे है, ठीक है ना, ऐसे हो गया, तो इसको हमें पीछे करने की ज़रूरत है। इसके लिए हमें क्या करना होता है कि इसको पीछे की तरफ स्ट्रेच करिए, जो पीछे की दोनों शोल्डर ब्लेड को पीछे लाना होता है, सीधा मतलब हाँ ऐसे, ये हाँ ऐसे। हाँ, ऐसे रख करना है, ये शोल्डर्स पीछे करने हैं। और दूसरा एक स्ट्रेच होता है, किसी भी छोटा दरवाज़ा है उसके एक कोने की तरफ एक हाथ और दूसरे कोने की तरफ दूसरा हाथ लगा के कोनी लगा के हम आगे की तरफ झुकेंगे तो ये आगे से चेस्ट जो टाइट हो गई है वो स्ट्रेच हो जाएगी और पीछे से जो वीक हो गई है वो स्ट्रांग हो जाएगी।
इस तरह से हमारा ये बैलेंस भी ठीक हो जाएगा। तो ये बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है। एक एज के बाद सबको ये थोड़ी बहुत इसको चाहे कमर में दिक्कत हो रही है उसको स्पॉन्डिलाइटिस कहते हैं, घुटने में हो रहा है तो आर्थराइटिस कहते हैं। तो एज के साथ तो उम्र के साथ तो जैसे हमारे में बदलाव आ रहा है वैसे हड्डियों में भी बदलाव आ रहा है, मांसपेशियों में भी बदलाव आ रहा है। तो वो सब आपको लगेगा, लेकिन अगर दर्द नहीं है तो डरने वाली बात नहीं है। हमें सिर्फ एक्सरसाइज और वॉक और अपने आप को फिट रखें तो वो जो एजिंग प्रोसेस है वो थोड़ा स्लो हो जाता है और हमें दिक्कत ज़्यादा नहीं करता है, ठीक है, क्योंकि समय के साथ तो चीज़ें बदलनी हैं। तो पहले हमें कुछ भी प्रॉब्लम होती थी तो लोग तुरंत एंटीबायोटिक देते थे बहुत ज़्यादा। आजकल के डॉक्टर्स देखेंगे आपकी बच्चे को 5-7 दिन तक भी फीवर चल रहा है लेकिन वो बहुत मिनिमल एंटीबायोटिक देने की कोशिश करते हैं। वो चाहते हैं कि चीज़ें वैसे रिजॉल्व हो जाएं तो एंटीबायोटिक्स का यूज़ ना हो, क्योंकि एंटीबायोटिक्स ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम हमारे जो पेट का जो गैस्ट्रिक जो लेयर है उसको ख़राब करता है, ठीक है। उसके कारण से ये हमारा दूसरा चीज़ जो इम्पोर्टेंट पार्ट है वो है हमारा जो हेल्दी फ्लोरा, जो अच्छे बैक्टीरिया हमारे पेट में उनको भी मार देता है। अब वो अच्छे बैक्टीरियाओं की कमी के कारण हमें ज़्यादातर गैस्ट्रिक प्रॉब्लम्स होते हैं। तो हम हमेशा गैस के लिए गैस की दवाई खाते हैं, जबकि गैस की दवाई अगर लेनी है, अगर ऑन दी हायर साइड गैस्ट्राइटिस हो रहा है तो ठीक है, अदरवाइज हमें गुड बैक्टीरियाज खाने चाहिए जो प्रोबायोटिक्स आते हैं। प्रोबायोटिक्स खाएंगे तो आपके सारे खान पान, पचना और सब कुछ ठीक रहता है।